अगर आपको खांसी हो गई है या आप लंबे समय से खांसी से परेशान हो तो उसको दूर करने के लिए बहुत ही अच्छा घरेलू उपाय बता रहा हूं। जो आप देख रहे हो, अमरूद के पत्ते और काली मिर्च। 10 से 12 पत्ते लीजिए अमरूद के जो थोड़े हरे कच्चे पत्ते हों, और 6 से 7 लीजिए काली मिर्च। 1 लीटर पानी में आप उसे अच्छे से उबालिए जब तक वो आधा ना रह जाए। फिर उसे छान लीजिए और गुनगुना पानी आपको 1 से 2 बार सेवन करना है। कैसी भी खांसी हो दूर हो जाएगी।